Hello guys, I am Akshay Gupta and I am going to review this new Boya mm1 mic which I have brought from Amazon. So without wasting any time, let's get started. जैसी माइक का फ़ोटो है कि किस टाइप से दिखता है माइक, और भाई मैंने इसे पहले ही खोल लिया था क्योंकि मुझे चेक करना था एक सही प्रोडक्ट आया कि नहीं। तो चलो खोलते हैं। क्या खोलना भाई, यही तो है अंदर, देख लो यहीं से। मुझे मारो मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं? अरे मजाक कर रहा था यार। चलो खोलते हैं। भाई बड़ा टिपिकल सा बॉक्स है इनका। ये क्या है? एक यूज़र मैनुअल है जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है। ये इसके साथ एक वारंटी कार्ड आया है। भाई पूरा चाइनीज़ है, बिल्कुल समझ में नहीं आने वाला। हटाओ इसको भी। और भाई छोटा सा सिलिका जेल का पैकेट, देखो इसको भी किनारे। भाई ये है मेन हमारा बोया mm1 माइक। वो देख सकते हो जैसे विंडशील्ड है और असली माइक ये है अंदर। देखो ऐसा कुछ दिखता है। यहाँ बोया की ब्रांडिंग है, नाम भी लिखा हुआ है। देखो मैं फोकस करके दिखाता हूँ। देखो ऐसा है, सिंपल है, ज़्यादा हैवी भी नहीं है, बहुत लाइट वेट है और इसको चार्ज भी नहीं करना पड़ता। ये मोबाइल के यूज़ से चलता है। ये इसका विंडशील्ड है, बहुत सॉफ्ट है यार। अभी इसकी ऑडियो क्वालिटी भी दिखाता हूँ। इसको लगा देते हैं वापस। तो इसके साथ और क्या मिलता है? तो ये मिलती है हमको एक केबल, जो इस माइक से हम एक अपने स्मार्टफोन में कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये वाला माइक में लगता है, ये वाला साइड स्मार्टफोन में। यहाँ पे बना हुआ भी है साइन, ये स्मार्टफोन का, और ये इस तरफ पे ये माइक का। तो और एक ये केबल मिलती है, ये डायरेक्ट माइक से कैमरा में कनेक्ट हो जाती है। ये देखिए, ये वाला फिर से माइक में लगता है और ये वाला साइड कैमरा में। और इसके साथ एक मिलता है हमें माउंट, जो कि हमें माइक फंसाने के काम आएगा। ये देखिए ऐसे कुछ फंस जाता है और ये नीचे हॉर्स शू माउंट में लग जाता है। ये पूरा इसको रखते हैं साइड में। और क्या है? और भाई एक कैरी पाउच मिला है। देखो ऐसा कुछ है, इसमें आप पूरा अपना माइक का सामान रख सकते हो। सो भाई इतनी बात हो ही गई है, तो क्वालिटी चेक भी कर लें हमारे प्यारे से माइक का। चलो मैं आपको लगा के भी दिखा देता हूँ। तो ये इसकी केबल है, इसको हम कर देंगे ओपन। और ये वाला जो है, जहाँ पे लिखा है माइक्रोफोन, वो जाएगा यहाँ पे पीछे के अंदर। और ये वाला जो है, ये लगेगा हमारे फ़ोन में। तो देखो अभी 3, 2, 1। सो अभी जो आप अरे यार कैमरा हिल गया। सो अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो अभी हमारे बोया mm1 माइक की है। तो आपको क्वालिटी में अंतर समझ में आ ही गया होगा। बाकी काफ़ी रीज़नेबल प्राइस है, 1600। भाई ऐसे माइक के लिए 1600 ठीक है भाई। रोड के 5-5 हज़ार के माइक आते हैं। अगर आप बिगनर हो तो ये आपके लिए बहुत अच्छा माइक है, मैं कहूँगा। और
आप देख ही सकते हैं इसकी क्वालिटी कितनी अच्छी है। अभी जो आपने बिफ़ोर और आफ्टर सुना होगा उसमें आपको समझ में तो आ ही गया होगा। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जाओ यार सिनेमैटिक देखो, मेहनत लगी है बनाने में। तो भाई लोग अब पता है ना क्या करना है। अब वीडियो को लाइक करके जाना है, सब्सक्राइब करना है और एक बढ़िया सा कमेंट करना है। भाई इसी साल वापस से चैनल चालू किया है तो भाई थोड़ा सपोर्ट कर दो, चैनल बढ़ जाए थोड़ा, फिर मस्त मस्त कंटेंट तो लाएंगे इस साल से अब। और भाई अब साइकिलिंग के भी व्लॉग्स आएंगे और कहीं कहीं एक्सप्लोर करेंगे तो उसके भी व्लॉग्स आएंगे। तो आप लोग इसी के लिए स्टे ट्यून रहें और देखते रहें एजी व्लॉग्स। साइनिंग ऑफ।